एक शांत गांव में एक किसान रहता था। उसके पास दो पालतू जानवर थे, एक वफादार कुत्ता और एक चालाक लोमड़ी। किसान दोनों को अपने बच्चों जैसा प्यार करता था, लेकिन लोमड़ी को कुत्ते से जलन होती थी। वो रोज उसका खाना चुरा लेती, फिर भी कुत्ता कभी कुछ नहीं कहता, बस मुस्कुरा देता। एक दिन जंगल में लोमड़ी पर भेड़ियों का झुंड टूट पड़ा। वो डर के मारे चीखने लगी। तभी अचानक कुत्ता दहाड़ते हुए आया और अपनी जान की बाजी लगाकर भेड़ियों से लड़ गया। उसने लोमड़ी की जान बचा ली। उस दिन लोमड़ी की आंखों में आंसू थे। उसे समझ आया कि सच्चे दोस्त दिखावे से नहीं, दिल से पहचाने जाते हैं। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।